नमस्कार मी शुभांगी पंडित स्वतेजनूज मराठीच्या बातमीपत्रात आपलं स्वागत आहे तर पाहूया आजच्या काही ठळक घडामोडी अजित पवार नांदेड येथे आयोजित इफ्तार पार्टीत सहभागी नांदेड शहरातील देगलूर नाका भागात पवित्र रमजान महिन्यानिमित्त मुस्लिम बांधवानी इफ्तार पार्टीचे आयोजन करण्यात आले होते या इफ्तार पार्टीला उपमुख्यमंत्री अजित पवार यांनी उपस्थिती लावली त्यांच्या सोबत मंत्री बाबासाहेब पाटील माजी मंत्री नवाब मलिक चिखलीकर आदींची उपस्थिती होती रोजे रथळे रमजान मुस्लिम भाइयों बहनों का युवा के सभी पाक रमजान महीने की ढेर सारी पहले मैं शुभकामनाएं देना चाहता हूँ राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी द्वारा आयोजित इफ्तार पार्टी में उपस्थित सभी को मैं दिन से स्वागत करना चाहता हूँ रमजान का ये पवित्र महीना आपके जीवन में सुख शांति और खुशियां लाए अल्लाह ईश्वर आपको शक्ति दे और आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी करे मुझे यहाँ कर तीन प्रकार की खुशी हो रही है पहले तो ये मुस्लिम भाइयों का पवित्र महीना है रमजान दूसरी बात यह नांदेड़ शहर की धरती संतों की धरती है और गुरु गोविंद महाराज का प्रसिद्ध गुरुद्वारा यह अपने नांदेड़ शहर में है और तीसरी खुशी की बात यह है नांदेड़ शहर के लोगों के चलते चाहते नेता आज भाजपा खाकर जी ने भी और पोकरना जी ने भी और डॉक्टर नीन खद्दावकर जी ने बहुत सारे लोगों ने इवन आज यहाँ आने के बाद भी बहुत सारे मेरे मुस्लिम भाइयों बहनों ने राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी में प्रवेश किया है हमारे प्रदेश की प्रगति के लिए ये एक अच्छा कदम है ऐसा मैं मानता हूँ हमारे प्रदेश की और देश की संस्कृति यही है कि यहाँ सब मिलकर सद्भावना से रहना चाहिए अब अभी इस पवित्र महीने की बात की जाए तो रमजान का महीना गरीबों की समस्या समझने का महीना है उनमें उनकी भूख प्यास और सब्र का अनुभव करने का ये महीना है और उनकी तकलीफों को कम करने का प्रवास करने का यह महीना है प्रयास करने का यह महीना है और ये सब ईश्वर के आदेश पर करना है अगर साइंस की दृष्टि से देखा जाए तो रोजा रखने वालों को बहुत सारे फायदे प्राप्त होते हैं ये सभी को मालूम है मैं ज्यादा वक्त आपका नहीं लेना चाहता मैं जाते वक्त इतना ही कहना चाहता हूँ चांद की रोशनी बिखर गई है आसमान में खुशियाँ का माहौल है सारे जहाँ में हर कोई कर रहा है इबादत खुदा की ऐसी बरकत छाई है रमजान में मुबारक हो आपको खुदा की दी यही जिंदगी खुशियों से भरी रहे आपकी यह जिंदगी गम का साया कभी आप पर ना आए दुआ है यह हमारी आप सदा यू मुस्कुराए खुदा हाफिज आप सभी को रमजान मुबारक